तो अपना डे 4 चल रहा है अपना 1 साल के स्टे का। तो जस्ट पीछे दिख रहा है आपको एक झरना। मैं रिवर्स कैमरा करके आपको दिखा देता हूँ सो एट थोड़ा सा क्लियर व्यू। ये देखिए, ऑफ कोर्स यहाँ उतरने के लिए कोई भी प्रोविज़न नहीं है, तो बहुत ही डिफ़िकल्ट है। तो पूरा इतना घना जंगल है कि मैं उतरने की कोशिश करूँगा, और यहाँ अगर कोई स्नेक्स या कुछ रहेगा तो बहुत डिफ़िकल्ट हो जाएगा मेरे लिए।